ये चिकन कीमा रैप अगर आप एक बार ट्राई कर लेंगे ना तो फिर बार बार आप इसको बनाने पे मजबूर हो जाएंगे, क्योंकि ये इतनी क्विक और इतनी डिलीशियस बनती है। और सबसे खास बात की ये प्रोटीन रिच रैप है। तो सबसे पहले चिकन कीमा के लिए मैंने मिक्सर में डाल करके बोनलेस चिकन को सिंपली घुमा लिया, बारीक सा कीमा बना लिया। उसके बाद कुछ बेसिक स्पाइसेस मैंने यूज किए जो स्क्रीन पे डाल दिए है। और इस तरह से आपको गोल करके ऊपर से मैंने व्हीट रोटी यूज किया और इस तरह से प्रेस करते हुए आपको पकाना है 6 से 7 मिनट के लिए। आप चाहे तो घी, बटर, ऑयल कुछ भी यूज कर सकते हैं। और अगर आपका एक क्वेश्चन है कि क्या इतनी जल्दी 6 से 7 मिनट में कीमा कुक हो गया, तो हाँ, कुक हो जाता है बहुत ही आसानी से। और उस पे हरी चटनी लगाएंगे और कुछ वेजीज, प्याज वगैरह डाल करके इसे खाइए, बहुत मजे का लगता है।